अच्छा जी, सो ऑफिस से निकल गए हैं हम अपने, और आज आई एम वेरी एक्साइटेड टू गेट माई न्यू फ़ोन एंड इन अ लिटिल वाइल हम आपको दिखाएंगे कि हमने कौन सा फ़ोन लिया है। और काफ़ी देर से मैं इंतज़ार कर रहा था, तकरीबन मुझे महीना डेढ़ हो गया इसके इंतज़ार में। कभी शॉर्टेज हो जाती थी, कभी कोई मसला हो जाता था, बट लेट्स फाइंड आउट व्हाट वी आर अप टू टुडे। भाई जो ट्रैफिक है ना, ये आपके एक्साइटमेंट के रास्ते में आ जाती है। और जब भी कोई ऐसा मौका होता है, आप कोई अपनी पसंद की चीज़ लेने जाते हैं जिसका काफ़ी देर से इंतज़ार हो, वो आपको मिलने वाली हो, तो यार सफ़र बड़ा लंबा लगता है। मतलब कोई ज़्यादा दूर नहीं मैं जा रहा, बट मुझे ऐसा लग रहा है कि काफ़ी दूर मुझे जाना है। और ये प्रोटेस्ट्स की वजह से भी काफ़ी मसले मसाइल हैं, सड़कों पे रास्ते बंद हैं, कभी कभी रूट भी चेंज करने पड़ते हैं। खैर एनीवेज रास्ते पे हैं, अल्लाह खैर करे। तो भाई हम आ गए हैं जिन भाई से हमने फ़ोन मंगाया हुआ था। ये हमारा फ़ोन है, अभी आपको अनबॉक्सिंग की वीडियो भी दिखाते हैं। सो दिस इज़ द सीन। तो ये हमारे वासिक भाई हैं। इन्होंने स्पेशली हमें 14 प्रो मैक्स जी अरेंज करके दिया। तो वासिक भाई अगर ये काम करते तो मैं उनका नंबर भी लगा देता, बट ये मेरे ख्याल से उनके पास लास्ट पीस है और वो मैंने ले ली। ठीक है, और आएंगे तो वासिक भाई का आपको नंबर भी दे देंगे, तो आप इनसे बहुत अच्छी डील में फ़ोन ले सकते हैं। थैंक यू वासिक भाई। आपके घर में बड़ी अच्छी सी मुझे कोड लगी है जी, माल माल का कुर्ता, लिवाइस की जीन्स और पैरों में खेड़ी। कुछ ऐसी कंफ्यूजिंग सी कल्चरल कॉम्पोजिशन है मेरी। वाह। सो भाई अपना आईफोन 14 प्रो मैक्स आ चुका है और कमाल की चीज़ है, वासिक भाई से लेकर हम अपने घर अब जा रहे हैं और मज़ा आ गया जी। डीप पर्पल कलर में हमने लिया है एंड आई एम वेरी एक्साइटेड टू ट्राई इट्स फीचर्स एंड इसको एक्सप्लोर करेंगे, व्लॉग्स भी इससे बनाएंगे और आप लोगों को अपडेट भी करेंगे कि कैसा हमारा एक्सपीरियंस है 12 प्रो से 14 प्रो मैक्स तक आने का। सो इस दफ़ा मैंने प्रो सीरीज़ को प्रेफर नहीं किया और मैक्स सीरीज़ पे गया हूँ, क्योंकि इसकी बैटरी टाइमिंग सुनने में आया है, जितने भी मेरे दोस्त यूज़र्स हैं, बैटरी बहुत अच्छी है जी मैक्स की, प्रो मैक्स की। तो दिस टाइम वी आर गोइंग विद आईफोन 14 प्रो मैक्स। इसका सिनेमैटिक मोड ट्राई करेंगे, इसके आप लोगों को फुटेज दिखाऊंगा अभी। सो फाइनली आवर फोन इज़ हियर एंड आई एम वेरी एक्साइटेड। अल्हम्दुलिल्लाह। इनकी जी कंप्लीट प्रोटेक्शन हमने करा लिया है। और ये भाई हैं, भाई अपना ज़रा इंट्रोडक्शन दें प्लीज़। सर शॉप का है? शॉप का नेम है दी फोन गैराज। ठीक है जी। हमारी वेबसाइट भी है, इंस्टाग्राम पेज भी है, फेसबुक पेज भी है। ठीक है जी। भाई मैं अपना सारा काम फ़ोन का यहीं से कराता हूँ। इन्होंने मुझे जेन्युइन चीज़ें दी हैं, प्रॉपर मिला करेंगे यहाँ से। कंप्लीट। हमने क्या क्या किया भाई इसका प्रोटेक्शन?
सर एक हमने इसकी लगाई है सामने 6D ओरिजिनल ग्लास लगाया है, ठीक है जी, ठीक है, क्लियर में, और इसकी Okay. पीछे 360 मैट शील्ड लगाई है, ठीक है जी, और मैक्सेफ ओरिजिनल लेदर सिलिकॉन लगाया। ठीक है। अब ये कंप्लीट प्रोटेक्ट हो गया। अब आप ये कंप्लीट प्रोटेक्टेड है, इसको जैसे मर्जी यूज करें। वेरी गुड, मतलब वो तो थले चुक के मार देगी। रेजिस्टेंट है सर, भाਵੇਂ ਨੂੰ सर ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਬਣਾਏ ਪਾਕਿस्तान ਤੋਂ ਛਲਾਂਗ लगाओ। आगे तो समझदार मतलब कंप्लीट प्रोटेक्टेड है ना, अब ये मेरा कहने का मतलब है। चलें सर, आप यहाँ पर कांटेक्ट करें भाई से, इनका ये फ़ोन गराज है और भाई का नंबर भी दिया हुआ है। अखबार टाउन है आपकी ये? जी सर, इकबाल टाउन मून मार्केट। भाई आपका बहुत शुक्रिया आपका सर, मोस्ट वेलकम। अब ज़रा बिल प्यार होना बनाइएगा। सर वो तो मैं सोच सोच के So it's been 2 days, more than 2 days now that I have my 14 Pro Max, and I thought it is the right time to round it up. The review, the first impressions were amazing. डब्बा खोलने का, नया फ़ोन देखने का, पकड़ने का, यूज़ करने का एक डिफरेंट ही मज़ा होता है। So मैंने अपना 12 Pro, I switched from 12 Pro to 14 Pro Max, which I will suggest is a worthy upgrade, because जो 12 और अर्लियर सीरीज़ हैं उनके कैमरे का डिफरेंस है, बाकी कोई ऐसा ख़ास डिफरेंस नहीं है। कलर्स और ये चीज़ें तो हर नए आईफोन में आती रहती हैं और आती रहेंगी। मेन चीज़ जो थी वो थी बैटरी का इशू। 12 प्रो की बैटरी थोड़ी सी हल्की थी और मेरी 85% पे चली गई हुई थी उसकी हेल्थ, तो आई थॉट इट इज़ हाई टाइम that I switch to a new iPhone। जिनके पास 13 या 13 Pro Max हैं, ख़ास तौर पे Max versions, I suggest to not go for this upgrade. It's not much of a difference unless you are a content creator and you make your content on iPhone, which I will suggest कि आप फिर latest iPhone ज़रूर लें, लाजमी लें, क्योंकि थोड़ा बहुत फ़र्क तो है सिनेमैटिक मोड में, ऑटो फोकस में, स्पीड में। बाकी कैमरा तो iPhone 7 या iPhone 8 का भी अमेजिंग काम करता है, बिलीव मी। कैमराज सारे ही इसके अच्छे हैं, बट इनमें अब मैं शूट कर रहा हूँ सिनेमैटिक मोड में, सो फ्रंट कैमरे से शूट कर रहा हूँ। आई एम नॉट यूजिंग द बैक कैमरा बिकॉज व्हाइल ड्राइविंग आई कैन नॉट नो वेदर आई एम बीइंग शॉट क्लियरली और नॉट। सो फ्रंट कैमरे का सिनेमैटिक व्यू आप देखें कि पीछे हर चीज़ ब्लर है, आई एम इन फोकस। सो इन करंट टाइम्स इट्स an amazing innovation। iPhone आपके पास है तो आपको कोई कैमरा DSLR वगैरह नहीं चाहिए। खैर उसका अपना फ़ायदा है, उसके अपने नुकसान आते हैं। एनीवेज एक फ़ोन इनफ है आपको कंटेंट क्रिएशन के लिए। सो मेरा फाइनल वर्डिक्ट ये होगा कि अगर स्टेटस सिंबल से हटकर देखा जाए तो इट्स जस्ट अनदर आईफोन विद कहते हैं वो क्या कहते हैं बूस्टर ऑन द कैमरा एंड डिफरेंट कलर। सो अगर आपके पास 13 Pro Max है तो मत लें, अगर 12 और अर्लियर वर्जन्स है तो गो फॉर इट, बिकॉज 2 साल में वैसे भी आईफोन की बैटरी हेल्थ जो है वो आपको मजबूर कर देती है कि आप नया फ़ोन लें। सो देयर इज़ नो क्वेश्चन ऑन दिस, इफ़ यू आर गेटिंग द iPhone 14 Pro Max, इफ इट्स वर्थ इट और नॉट, इट डेफिनेटली इज़ वर्थ इट, इट डेफिनेटली इज़ वर्थ इट। और अगर 13 Pro Max है तो भाई प्लीज़ अपना फ़ोन गंदे दामों में बेचकर 14 ना लो, कोई फ़र्क नहीं है इतना खासा। अगर आपके पास खुले तबाही के पैसे हैं तो फिर आप कर सकते हैं। सो आई लव दिस iPhone, आई विल बी यूजिंग इट
very often for content creation because I make videos for YouTube and it definitely will be a great help. अभी मैं इसको different cinematic shoots करूँगा इसके साथ, तो वहाँ इसका काम आएगा मेन, क्योंकि जो अपना सेल्फ शूटिंग होती है, टॉकिंग हेड वीडियोस होती हैं, उनके लिए DSLR कैमरास भी बहुत अच्छे रहते हैं सामने फ्लिप स्क्रीन वाले, क्योंकि इसके बैक कैमरे से मैं अपने आप को रिकॉर्ड करने में बहुत मुश्किल हो जाती है। एस्पेक्ट रेशो देखनी होती है कि सर कहाँ है, मुंह कहाँ है, फिट हो रहा है स्क्रीन में कि नहीं, अनलेस आप फ्रंट कैमरा यूज़ करें। सो go for this. It's an amazing phone. I have had a very good experience. I haven't charged this phone since I got it, which tells a lot about its battery time. 2+ days हो गए हैं मुझे फ़ोन लिए हुए और अभी तक मैंने इसको चार्ज नहीं किया। बहुत अच्छा है, कलर बहुत अमेजिंग है। मोमेंट से मैंने इसका कवर लगवाया है, वो बहुत ही प्रीमियम सी फील दे रहा है, प्रोटेक्टेड है, और अब मेरा फ़ोन रेडी टू गो एनीवेयर है। सो आई विल सी यू इन अनदर ब्लॉग।